क्या आप जानते हैं हेलीकॉप्टर के उतरने वाली जगह पर हमेशा एच क्यों लिखा जाता है? कई लोगों का मानना है कि इसको हेलीकॉप्टर के लिए बनाया जाता है, इसीलिए इसके पहले अक्षर से लिखा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके पीछे कई कारण है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, एक हेलीकॉप्टर को लैंड करवाना काफी खतरनाक काम होता है और लैंडिंग के लिए एक ऐसी जगह चुननी पड़ती है जो बिल्कुल साफ और प्लेन हो, क्योंकि उतरते समय हेलीकॉप्टर के तेज घूमते हुए पंखे हर चीज को अपने अंदर खींच लेते हैं। ऐसे में कोई भी चीज इनके पंखे से टकरा जाए तो इनका बैलेंस बिगड़ सकता है और ये जमीन पर गिर सकते हैं। और कई बार देखा गया है कि कोई जगह प्लेन ना हो तो हेलीकॉप्टर के पंखे जमीन से टकरा जाते हैं और टूट जाते हैं। इसीलिए जमीन पर या बिल्डिंग पर कंक्रीट डालकर एक ठोस जगह बनाई जाती है जिसके ऊपर एच लिखा जाता है। ये एच पायलट को बताता है कि हेलीकॉप्टर का मुंह किस तरफ रखना है और इसकी पूंछ किस तरफ रखनी है।